बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वी वर डूइंग पैरामीटर इन एरिया ऑफ 2D शेप्स। स्पेसिफिकली हम लोगों ने ट्रेपीजियम का पैरेललोग्राम, स्क्वायर, रेक्टेंगल इन पे किया। वी वर डूइंग पास्ट पेपर्स क्वेश्चन। दिस वाज द लास्ट क्वेश्चन वी डिड, दिस वन। वी फाइंड आउट इट्स पैरामीटर, एरिया एंड ऑल ऑफ द अननोन लेंथ्स। नाउ दिस इज़ द अनदर क्वेश्चन, पास्ट पेपर्स क्वेश्चन। Okay, the diagram show a rectangle with the length 2x plus 3 and width is x minus 1 centimeter. Part A is the area of the rectangle is 12 centimeter square. Form an equation in x and show that it reduces to this thing. Theek hai ji? This is a rectangle. We have been given with the area and the width. And also the area is given. We have to form this equation. So it means that whatever we will do, we have to end up with this equation. Then we'll get 2 marks here. So I can do only one thing. I know that area of the rectangle is length is equals to area is equals to length into breadth. Now my length is 2x plus 3. 2x plus 3 and my breadth is x minus 1. Theek hai ji? And my area is 12. So I just substituted all of the values here. So I got an equation like thing here. I will solve this equation and this equation will end at this thing. Ye jo mere paas hai na, is pe ye end karegi aur yehi maine show karwana hai unhe. Okay ji, main ise solve karta hu. So it would be अगर मैं इसे एक्सपैंड करूं, मैं इसे ज़रा जनरल और सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिख देता हूं। आई कैन राइट दिस थिंग, ये मैं इस तरह भी लिख सकता हूं। ओके, नाउ आई एम एक्सपैंडिंग द ब्रैकेट्स। एक्सपैंडिंग द ब्रैकेट इज़ लाइक आई नीड टू मल्टीप्लाई दिस 2x प्लस 2x विद x माइनस 1 देन प्लस 3 x माइनस 1। कोई भी स्टेप कहाँ कहीं से भी किसी को ना समझ आ रहा हो तो मुझे बताएं। 2x square minus 2x. I just multiplied 2x with the two terms inside the bracket and plus 3x minus 3. Theek hai ji? So it will be 12 is equals to 2x square plus x minus 3. Ye dono like terms thi, I just solved them. Minus 2x plus 3x, I'll get plus x. There is negative 3 here. Okay ji? Now I know that here my right hand side is 0, so मैं क्या करूँगा कि एक अपनी साइड जो है वो 0 कर बना लूँगा। 12 is here, I'll move 12 to right hand side, so 0 is equals to 2x square plus x minus 3, 12 यहाँ plus हो रहा था, वहाँ जाके क्या हो जाएगा, minus, so 0 is equals to 2x square plus x minus 15, or 2x square plus x minus 15 equals to 0. Hence proved. See, it's 2x square plus x minus 15, and here it is 2x square plus x minus 15. So I just used the area formula to form a quadratic equation. Don't confuse yourself whenever you'll get this question. You just have to use the formula for the area, because the area is given. See, he said that the area of the rectangle is 12 centimeters square, and he gave us the length, he gave us the width, so we can substitute the value in the area formula, and further we will simplify the all of the entries we are having, and at the last we are having that particular equation 2x square plus x minus 15 equals to 0. किसी को भी कोई प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में तो मुझे बताए। पास्ट पेपर्स में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। ओके, दैट्स कूल, इट मीन कोई इश्यू नहीं है। ओके जी, नाउ वी आर शिफ्टिंग टू सर्कल्स। ठीक है जी, इन द प्रीवियस एक्सरसाइजेस वी डिड, हम लोगों ने अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, पैरेललोग्राम, ट्रेपीजियम, रेक्टेंगल, स्क्वायर, तो हम लोगों ने सारी ये शेप्स की हैं जो
इन शेप्स को हम क्या कहते थे? आई जस्ट फॉरगॉट द नेम. इनका एक पर्टिकुलर नेम है, टू डायमेंशनल क्वाड्रिलेटरल नहीं, पॉलीगॉन्स. इनको पॉलीगॉन्स कहते हैं. इनमें कोई कर्व पाथ नहीं होता एंड शेप्स क्लोज होती हैं. अब हम लोग कर्व चीज़ें पढ़ेंगे, स्पेसिफिकली सर्कल्स पे. तो सर्कल्स के लिए दो फार्मूलाज बहुत इंपॉर्टेंट है. नंबर वन इज इफ़ यू आर हैविंग द सर इफ़ यू आर हैविंग अ सर्कल एंड यू वॉन्ट टू फाइंड इट्स एरिया, सो एरिया इज इक्वल्स टू पाए आर स्क्वेयर. नाउ द वैल्यू ऑफ पाए इज 22/7 और वी विल टेक लाइक 3.14, ठीक है जी. एंड आर इज एक्चुअली रेडियस, रेडियस ऑफ दैट पर्टिकुलर सर्कल. आई टोल्ड यू दैट, एक मिनट से मैं साइलेंट कर लूँ. या आई टोल्ड यू दैट द सर्कमफेरेंस इज एक्चुअली अ सेकेंड नेम ऑफ पैरामीटर, पैरामीटर ऑफ सर्कल. सो पैरामीटर ऑफ सर्कल को दूसरा नाम दे दिया, दैट इज सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल, ठीक है. सो डोंट कन्फ्यूज योर सेल्फ. आप लोगों को मैंने बताया हुआ दैट पैरामीटर इज़ एक्चुअली द आउटर बाउंड्री ऑफ एनी शेप. तो अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करूँ अब वॉक करना, मैं पूरा ये सर्कल कवर करूँगा, तो जो भी मैंने लेंथ इसमें डेफिनेटली डिस्टेंस कवर किया होगा, दैट इज़ एक्चुअली द पैरामीटर ऑफ दिस शेप. सो दिस शेप इज़ इन सर्कल, तो सर्कल का जो पैरामीटर है उसे हम सर्कमफेरेंस कहेंगे. तो टू फाइंड आउट सर्कमफेरेंस वी आर हैविंग टू फार्मूला, whether it would be c is equals to pi d, d is the diameter of the circle, or c is equals to 2 pi r. Dono bilkul same hai, koi problem nahi hai. Sometimes we are having the value of the diameter, sometimes we are having the value of radius. So you have to in actual memorize both of these formulas. Circumference is equals to pi d or 2 pi r, and area is equals to pi r square. Theek hai ji? Shifting to the questions. For each of the following circle, calculate the circumference and area. Give each answers to three significant figures. Okay. Now see part A here. We are having a diameter. So for each part, we need to find the area also and circumference also. So number one, I am finding out the circumference. So circumference, already I told you that if I am having D here. See, मेरे पास D है ना यहाँ पे. So I will use this formula pi d, that's it. So I need to multiply pi with d. I will use calculator. Calculator mein direct pi ki value bhi hoti hai. Sorry, pi into 8. That is 25.13 millimeters. ठीक है जी. सर्कमफेरेंस हमेशा वन यूनिट, सिंगल यूनिट में होगा, ये स्क्वायर नहीं होगा. तो मिलीमीटर में इसका आंसर आ गया. ओके, द वेरी सेकंड थिंग इज वी नीड टू फाइंड द एरिया एंड वी नो दैट द एरिया इज इक्वल्स टू पाई आर स्क्वायर. सो पाई, व्हाट इज आर हियर, एनी वन ऑफ यू? यहाँ पे आर क्या लूँगा मैं? 4 मिलीमीटर. या 4, करेक्ट. सो इट्स 16 पाई इन एक्चुअल. 16 पाई को अगर मैं कैलकुलेटर में लिखूँ तो मेरे पास आएगी वैल्यू 50.27 अप्रॉक्सीमेटली. 50.27 ये होगा मिलीमीटर्स स्क्वायर में. अच्छा, एक और यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है दैट वी नीड टू लिमिट अवर आंसर टिल थ्री सिग्निफिकेंट फिगर्स. ये कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, एनी वन ऑफ यू? 4. सो वी नीड टू लिमिट इट टू थ्री सिग्निफिकेंट फिगर बिकॉज दे सेड दैट योर आंसर मस्ट बी इन थ्री सिग्निफिकेंट फिगर्स. सो माय आंसर वुड बी 25.1. ये कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं? डेफिनेटली अगेन 4. सो इट्स 50. व्हाट आई नीड टू राइट हियर? 3. यस, एक्सीलेंट. सो दिस इज माय आंसर. नाउ बी पार्ट इज फॉर यू. आप लोग सॉल्व करें फिर मुझे आंसर्स बताएं, मैं फिर सॉल्व करूंगा.
जी क्या आंसर आ रहा है? एनीवन? सर्कमफेरेंस इसका क्या निकलेगा? 31.4 31.4, ओके, दैट वुड बी इन सेंटीमीटर. एंड एरिया? 78.5 78.5 सेंटीमीटर स्क्वायर. ओके, जो चेक करते हैं, सर्कमफेरेंस इज इक्वल्स टू 2 पाई आर. आई विल यूज़ दिस फार्मूला नाउ बिकॉज आई एम हैविंग आर हियर. सो सी इज इक्वल्स टू 2 पाई इंटू 5. इन एक्चुअल दैट विल इक्वल्स टू 2 5 इज़ 10, 10 पाई. सो 10 पाई 31.4 होगा, 100% सेंटीमीटर. ओके जी, हेयर वी विल यूज़ द फार्मूला पाई आर स्क्वेयर. सो पाई, द वैल्यू ऑफ आर इज 5 स्क्वेयर, 25 पाई. सो 25 पाई मेरे पास आएगा, 25 इंटू पाई, 78.54 आना चाहिए. सो 78.5, एक्सेलेंट, बोथ ऑफ द आंसर्स आर करेक्ट. ठीक है जी, आई होप बाकियों के भी आंसर्स यही आए होंगे. आप लोग साथ साथ जो मैं आपको कहता हूँ सॉल्व करने का, वो प्लीज़ किया करें ताकि पता चले कुछ आपकी समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा. आई होप द कॉन्सेप्ट इज़ क्लियर. ये कोई इतना मुश्किल मसला नहीं है. आगे हम लोग फर्दर इसके इंटरमीडिएट लेवल पे जाएंगे तो फिर यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट वहाँ पे यूज़ होंगे. ओके जी, नाउ कैलकुलेट द एरिया ऑफ द शेडेड रीजन इन द डायग्राम. द वेरी फर्स्ट थिंग इज, शेडेड रीजन इज एक्चुअली दिस येलो पार्ट. ठीक है जी, वी नीड टू फाइंड द एरिया ऑफ ऑल दिस येलो पार्ट. सो मैं किस तरह ये एरिया फाइंड कर सकता हूँ? एनी वन ऑफ यू? इट्स लाइक वेरी सिंपल. सर पहले दोनों का एरिया निकालेंगे, फिर सर्कल के एरिया को ट्रायंगल के एरिया से माइनस कर देंगे. माइनस कर देंगे, एक्सेलेंट. एरिया ऑफ येलोइश पार्ट. सो इन एक्चुअल फर्स्ट आई विल फाइंड द एरिया ऑफ द ट्रायंगल, देन आई विल फाइंड द एरिया ऑफ द सर्कल. एरिया ऑफ सर्कल को फिर मैं ट्राइंगल के एरिया से माइनस कर दूंगा. सो आई विल गेट द येलोइश दिस पार्ट, जो भी रीजन बन रहा है उसका एरिया. सो फर्स्ट टाइम फाइंडिंग एरिया ऑफ ट्राइंगल, दैट इज इक्वल्स टू एनी वन. एरिया ऑफ ट्राइंगल का क्या फॉर्मूला होता है? ओके, सो बेस इज 18 एंड हाइट इज 20. 2 1s are 2, 2 10s are, सो इट्स 180 सेंटीमीटर स्क्वायर. ठीक है जी, नाउ एरिया ऑफ सर्कल, पाई आर स्क्वायर, दैट वुड बी पाई 2.5 स्क्वायर. इट मींस दैट 2.5 स्क्वायर इनटू पाई, इट्स 19.6, 19.6. नाउ what we need to do, it's like we don't need the whole triangular area. This circle is cut from this, the whole triangle. So what we will do, hum use minus kar denge. So area of yellowish part equals to area of whole triangle minus area of that circle. So that would be equals to 180 minus 19.6. So it's 180 minus 19.6 would be, minus answer, 160.4 कर लेते हैं, 160.4, it's zero, okay, centimeter square. I hope the concept is clear. कोई problem नहीं है इसमें. जो yellowish part है हमें सिर्फ उसका area चाहिए. मैं दोबारा बता देता हूँ, this is the whole triangle, the big triangle. So if I find out the area of this triangle, that would be the area of the whole triangle. ठीक है, we need to find the yellowish area. Yellowish area में से circle minus हुआ हुआ है. देखो circle तो white हुआ हुआ है. तो what we will do, first we will find the area of that circle, और उस circle के area को हम triangle के whole area से minus कर देंगे. So we will get the area of the that yellowish part, और वही yellowish part यहाँ पे है. ठीक है, so it's 160.4 सेंटीमीटर स्क्वायर इज द एरिया ऑफ दिस येलोइश पार्ट. ठीक है जी, आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर. अगेन
कोई किसी को भी किसी किस्म की कंफ्यूजन है तो प्लीज़ यू कैन आस्क क्वेश्चन। दैट्स ग्रेट। ओके नाउ दीज क्वेश्चंस आर फॉर यू। मैं ये जो ई और एफ पार्ट है, वेल मैं थोड़ा सा बताता हूँ, ये कौन सी शेप है एनीवन? ये जो टोटल जो बड़ी शेप है, इस शेप को हम क्या कहते हैं? ट्रेपीजियम। ट्रेपीजियम। ग्रेट, ट्रेपीजियम। ट्रेपीजियम के एरिया का क्या फॉर्मूला होता है? 1/2 a + b h। एक्सेलेंट। सो 1/2 a + b इनटू एच। एच इज एक्चुअली दिस हाइट। व्हाट इज ए एंड बी? 12 and 19। पैरेलल हाइट्स, दीज द पैरेलल लाइंस जो उसकी ट्रेपीजियम की होती हैं, उसकी लेंथ है ये। सो आई होप यू कैन फाइंड आउट द एरिया ऑफ द ट्रेपीजियम नाउ। देन यू नीड टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ सर्कल। देन यू नीड टू सब्ट्रैक्ट इट टू गेट द एरिया ऑफ दिस येलोइश रीजन। फाइंड करें ज़रा, मुझे बताएं, मुझे येलोइश एरिया का रीजन का एरिया बता दें, एरिया ऑफ येलोइश रीजन, जिसका आंसर आज जल्दी से वो बताएगा। जी किसी का आंसर आया हो? जी जी आप आंसर बता दी कर जब आपका फाइंड आउट हो जाए तो। क्या येलोइश रीजन आ रहा है आपके पास एरिया? 232.5। माय गॉड, आई कैंट लिसन यू, दोबारा बोलें। 232.5। 32.5। ओके 12 + 19 × 15, सो इट्स एक्चुअली 1/2। 12 + 19 × 1 कैरी हो गया 31, आई थिंक सो, इंटू 15, दोनों नहीं कट सकते। ओके सो इट्स 0.5 मल्टीप्लाई बाय 31 मल्टीप्लाई बाय 15, दैट वुड बी 232.5। हाँ 232.5, इट्स एक्चुअली द एरिया ऑफ, इट्स नॉट येलोइश रीजन, एरिया ऑफ द होल ट्रेपीजियम। देन वी नीड टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ सर्कल पाई आर स्क्वायर। सो एरिया ऑफ सर्कल 54। जी सर 154। 154, ओके ओके 78.5, सो इट मीन्स दैट एरिया ऑफ येलोइश रीजन वुड बी 232.5। जिसने मुझे 232.5 बताया वो बिल्कुल ठीक बताया है, लेकिन उन्होंने सिर्फ एरिया ऑफ ट्रेपीजियम बताया मुझे। इन दिस केस वी नीड टू फाइंड द एरिया ऑफ येलोइश रीजन। ये देखें जो येलो पार्ट हुआ हुआ है, हमें सिर्फ वो चाहिए। गॉट इट? तो अब मेरे पास येलो पार्ट में से देखें, द सर्कल इज रिमूव ना, सर्कल तो नहीं है येलो। इट मीन्स दैट आई नीड टू सब्ट्रैक्ट द एरिया ऑफ सर्कल फ्रॉम द एरिया ऑफ होल ट्रेपीजियम। तो यही मैं कह रहा हूँ,
Now I am finding out area of yellowish part. I have written 232.5, which is actually my area of whole trapezium, minus 78.5. This is actually my area of circle. So area of the yellowish part equals to 232.5 minus 78.5. That would be 154. I'm getting 154. I hope this is the answer. Pata nahi mujhe answer kya bataya tha unhone. I just forgot. 154 is my answer. Agar kisi ka koi different aa raha hai to mujhe bataye. Okay, that's great. Now see part F. Here we are having three shapes attached. द वेरी फर्स्ट वन इज दिस. देखिए हम बीच में से कट भी लगा हुआ है. दिस इज़ अ सेमी सर्कल टाइप थिंग. हम इसे वन कर लेते हैं. दिस इज़ अ रेक्टेंगल. सी ये पूरा एक रेक्टेंगल बन रहा है जो सेंटर वाला. एंड द थर्ड वन इज़ ऑल्सो अ सेमी सर्कल. ओके सेमी सर्कल इज एक्चुअली द हाफ ऑफ अ सर्कल. ठीक है तो डोंट कन्फ्यूज योर सेल्फ कि सर सेमी सर्कल बोल रहे हैं हमें तो नहीं पता सेमी सर्कल क्या होता है. सेमी सर्कल इज़ हाफ ऑफ द सर्कल. Okay, so it means that we need to find the area of the yellowish part. Now here nothing is cut inside or something, koi bhi cheez yahan pe extra nahi nikli hui, sara yellowish region hai. It means that first I'll find the area of this one, then I'll find the area of the center one, and then I'll find the area of the last one, and then I will add all of them. So area of my first region, this is a semicircle na. It means that it is a half circle. So this is the area of the circle, so I will just half it because I need half of this its value. So it's pi. What is radius? Anyone? Kisi ko radius ka pata ho? 6 centimeter. Kitna? 6. Yes, T. Isna nahi. Confirm cheez bolo. कोई बता सकते हैं मुझे रेडियस क्या है इस सर्कल का? अभी इन्होंने मुझे क्या है कि सर या तो 6 सेंटीमीटर होगा या 3 होगा. सर एक एक सेमी सर्कल का 3 होगा. सेमी सर्कल का रेडियस 3 होगा. मींस मेरा अगर फॉर एग्जांपल सर 6 होगा. ओके आई गॉट वन आंसर एज 6 एंड द अदर इज 3. 3 को मैं इधर लिख लेता हूँ. जी कौन 6 के हमायती हैं? किस किस को लगता है कि ये 6 होना चाहिए? सर मुझे. सर मुझे. ओके आई गॉट 3 वोट्स फॉर 6. और 3 किस को लगना चाहिए कि 3 किस ये 3 होना चाहिए? सर कोई है ऐसा बंदा जिसे और फर्दर लगे कि ये 3 होना चाहिए? मुझे 3 होना चाहिए. मुझे नहीं समझ आई. सिक्स होना चाहिए. ओके ओके नाउ सी हियर टू फाइंड इन एक्चुअल टू फाइंड द रेडियस ऑफ दिस पर्टिकुलर सेमी सर्कल. मैंने यहाँ पे देखा उसने देखो मुझे पूरी लेंथ कितनी दी हुई है 12. इट मीन्स दैट दिस होल लेंथ इज 12. अगर मैं इस सर्कल को आपके लिए मैं ठहरे मैं अलहदा कर देता हूँ ताकि आप लोगों को सही अच्छे तरीके से समझ आ जाए कि ये मैं किधर से लेकर आऊँगा वैल्यू रेडियस की. Okay, I'm using different color. I'm just separating this circle now. Semicircle, sorry. मैंने इसे थोड़ा छोटा करके सेपरेट कर दिया. Now see, my height is given, that is 12. ठीक है जी, the whole length is 1. अब ये सर्कल का टोटल क्या है? Any one of you? है तो ये सर्कल और इसकी पूरी लेंथ ये 12 है. तो सर्कल की टर्मिनोलॉजी में इस 12 को क्या कहते हैं? Diameter. Yes. So it means that diameter तो double होता है radius का. तो it means radius क्या हो जाएगा? 6. तो 6 ये length है, ये भी length है, ये भी length है, ये भी length है. जहाँ पे से भी आप लगाएंगे, because we are having center here, and we know that this length is 6 centimeter. So it means that any length now touching the outer boundary of the circle is actually 6, because 6 is my radius now. So my radius is 6 centimeter. So I'll just go with the square divided by 2.
वाई आई एम डिवाइडिंग इट बाई टू, बिकॉज आई जस्ट नीड द एरिया ऑफ द सेमी सर्कल. ये सेमी सर्कल की एक शेप है, द वेरी फर्स्ट वन. अच्छा, सो इट वुड बी 36 पाई डिवाइडेड बाई टू, दैट वुड बी इक्वल्स टू 18 पाई. 18 पाई को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो क्या आंसर आएगा हमारे पास? 18 पाई, इट्स 56.5. ठीक है जी. सो वी गॉट द आंसर ऑफ दिस फर्स्ट सेमी सर्कल एरिया, दैट इज 56.5 सेंटीमीटर स्क्वायर. गॉट इट. नाउ वी आर गोइंग टू फाइंड द एरिया ऑफ द सेकेंड रीजन. माई सेकेंड रीजन इज अ रेक्टेंगल, सो डेफिनेटली आई विल यूज लेंथ इन टू ब्रेथ फार्मूला. सो माई लेंथ इज 3, सी इट्स रिटन हियर, एंड माई ब्रेथ इज 12, द होल दिस वन, सो इट्स 36 सेंटीमीटर स्क्वायर. ठीक है जी. नाउ वेरी थर्ड थिंग इज, द वेरी थर्ड थिंग इज अगेन अ सेमी सर्कल, एंड अगेन द रेडियस ऑफ दिस सेमी सर्कल इज 6. यही बात है ना, इसकी भी हाइट इतनी ही है 12, तो ये क्या हो जाएगा? 6 सेंटीमीटर. इसका मतलब है हमें थर्ड एरिया को फाइंड करने की ज़रूरत ही नहीं है, मुझे पता है कि ये 56.5 होगा. जो मेरा इस सेमी सर्कल का आंसर था वही इस सेमी सर्कल का होगा, बिकॉज माय रेडियस इज सेम. ओके जी. सो आई गॉट 3 लेंथ्स हियर, सेंटीमीटर स्क्वायर सॉरी. सो द टोटल येलोविश रीजन एरिया वुड बी इक्वल्स टू 56.5 प्लस 36 प्लस 56.5. ठीक है जी. प्लस 56.5 प्लस 36, सो आई गॉट 149 सेंटीमीटर स्क्वायर. इट मींस दिस होल येलोविश रीजन इज एक्चुअली 149 सेंटीमीटर स्क्वायर. आई होप द थिंग्स आर क्लियर. कोई प्रॉब्लम नहीं है. मोस्ट ऑफ द टाइम ये हैविंग शेप्स जो डिफरेंट छोटी छोटी शेप्स से मिलके बनी हुई होती है, सो उन शेप्स को पे हम लोग किस तरह एरिया निकालेंगे? वी जस्ट स्प्लिट इट डाउन इन टू डिफरेंट शेप्स एंड देन वी विल फाइंड द एरिया ऑफ दैट डिफरेंट शेप सेपरेटली, एंड आफ्टरवर्ड्स वी जस्ट नीड टू एड देम ऑल. दैट्स इट, दैट्स इट. सो आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर. कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. शुड आई मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड? अगर आप लोग इजाज़त दें तो. अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो वो क्वेश्चन पूछ ले, नहीं है तो आई एम जस्ट मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. ओके. नाउ द वर्ड प्रॉब्लम इज हियर. एना एंड हर फ्रेंड यूजुअली ऑर्डर अ लार्ज पिज्ज़ा टू शेयर. द लार्ज पिज्ज़ा हैज़ अ डायमीटर ऑफ 24 सेंटीमीटर. ओके, पहले हम यहाँ पे लार्ज पिज्ज़ा बना देते. इट्स अ काइंड ऑफ अ दिस लार्ज पिज्ज़ा. कंसिडर दिस अ सर्कल. हाँ, मैं अपने हाथों से इतना एक्यूरेट सर्कल नहीं बना सकता. तो 24 सेंटीमीटर डाया है इसका या क्या है? ओके जी, इट्स अ डाया. सो उन्होंने लार्ज पिज्ज़ा वो लोग ऑर्डर करते हैं, एना एंड हर फ्रेंड. ठीक है जी, दो बंदे. दे ऑर्डर्ड लार्ज पिज्ज़ा जो होता है 24 सेंटीमीटर. इसका डाया जो है 24 सेंटीमीटर होता है. ओके, दिस वीक दे वॉन्ट टू ईट डिफरेंट थिंग्स ऑन देयर पिज्ज़ा. ओके जी, दे वॉन्ट डिफरेंट थिंग, डिफरेंट फ्लेवर्स. सो दे डिसाइडेड टू ऑर्डर टू स्मॉल पिज्ज़ाज. ओके जी, उनकी लड़ाई हो गई कि मुझे जो है वो पता नहीं फजीता पसंद है और तुम्हें तिक्का पसंद है एंड ऑल दिस थिंग. तो जब लड़ाई हुई तो उन्होंने कहा जी हम दो स्मॉल मंगवाएंगे, हमने नहीं एक मंगवा के शेयर करना. ठीक है जी, दो स्मॉल आ गए. अब दो स्मॉल का डायमीटर क्या है? दैट इज 12 सेंटीमीटर. सो टू स्मॉल्स दे ऑर्डर एंड द डाया इज 12 सेंटीमीटर. बोथ ऑफ डेफिनेटली स्मॉल के दोनों के 12 सेंटीमीटर. दे वॉन्ट टू नो इफ देर इज द सेम अमाउंट ऑफ पिज्जा. या अब उनको क्या हुआ जी, जब उन्होंने खा लिया तो उनका पेट तो सही भरा नहीं. अब वो इस उसमें पड़ गए कि हम ज़रा चेक करें कि जो हम बड़ा मंगवाते हैं उसकी क्वांटिटी ज़्यादा है या जो हमने दोनों ये मंगवाए इनकी क्वांटिटी मिला के ज़्यादा होगी. सो ये आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, आप लोग बल्कि कैलकुलेट करें
इट्स अ काइंड ऑफ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. मैं दोबारा बताता हूँ दैट दे फर्स्ट ऑर्डर लार्ज पिज़्ज़ा. लार्ज पिज़्ज़ा वो मंगवा के जो 24 सेंटीमीटर उसका डाया था वो आपस में शेयर करती थी, और फिर उनकी लड़ाई होगी कि लाइक दे डोंट लाइक द फ्लेवर्स. सो उन्होंने फ्लेवर्स डिफरेंट ऑर्डर किए और स्मॉल पिज़्ज़ा मंगवाया दोनों अपने लिए. तो स्मॉल पिज़्ज़े दो आए, दैट इज़ ऑफ 12 सेंटीमीटर डाया. ठीक है जी. जब उन्होंने खाए तो उनकी भूख नहीं मिटी, बिकॉज लार्ज पिज़्ज़ा उन्हें लग रहा है कि ज़्यादा है क्वांटिटी में एज़ कम्पेयर टू दीज टू. तो अब उन्हें बता दें प्लीज़ कि वाकई ये ज़्यादा है या कम है या इक्वल है. हाउ वी विल कैलकुलेट इट, आप कोई बता सकते हैं मुझे, कोई कोई क्लू सर, दें? वी विल टेक आउट द एरिया ऑफ द 24 सेंटीमीटर डायमीटर पिज़्ज़ा एंड देन वी आर गोइंग टू टेक आउट द एरिया ऑफ ईच ऑफ दीज बोथ पिज़्ज़ाज एंड देन वी सी कि किसका एरिया ज़्यादा है, एंड जिसका एरिया ज़्यादा होगा उसकी क्वान्टिटी ज़्यादा होगी. यस, एक्सेलेंट एक्सेलेंट. आई थिंक बाकियों को भी थोड़ी समझ आ गई होगी. तो आप लोग फाइंड करें. वट शी इज सेइंग दैट वी विल फाइंड द एरिया ऑफ द फर्स्ट वन, दिस लार्जर वन, बिकॉज वी ऑलरेडी हैव द डायामीटर. इफ दिस इज द डायामीटर, द रेडियस इज डेफिनेटली 12 है. डाया अगर 24 है तो रेडियस क्या हो जाएगा? 12. सो यू जस्ट नीड टू अप्लाई द फार्मूला पाई आर स्क्वेयर है. वी विल फाइंड द एरिया ऑफ द लार्जर वन, देन वी विल शिफ्ट टू द स्मॉलर पिज्जाज. स्मॉलर पिज्ज़ा का रेडियस बनेगा 6. हमारे पास दो स्मॉल पिज्ज़ा हैं, सो आई एम जस्ट राइटिंग 2 हेयर, बिकॉज हम 2 को मल्टीप्लाई कर देंगे. दो स्मॉल पिज्ज़ाज हैं ना, एक के एरिया को 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे. दैट इज पाई आर स्क्वेयर. ठीक है जी. आर की जगह वी जस्ट नीड टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ 6. फाइंड आउट करें ज़रा, मुझे बताएं कि क्वान्टिटी में कोई डिफरेंस है इनमें. सर आई हैव सॉल्व इट और बड़े वाले ट्राइंगल का आई गॉट 75.36 एंड देन वन स्मॉलर वन आई गॉट द एरिया 37 पॉइंट समथिंग. तो फिर मैंने 37 पॉइंट समथिंग को डबल किया तो आई गॉट द सेम एरिया. सो द टू स्मॉल पिज़्ज़ाज़ आर इक्वल टू द वन बिग पिज़्ज़ा. आर यू श्योर? मुझे तो नहीं लगता यार, मुझे तो ये सर लार्जर पिज्ज़ा बहुत बड़ा लग रहा यस आई नो, आई थिंक आई डिड समथिंग रॉन्ग. है. चल लेट मी कैलकुलेट इट. सर जी जी द टू स्मॉल द लार्ज पिज्जा इज टू टाइम्स द स्मॉल पिज्जाज, मतलब दो गुना छोटी वाली आ रही है तुम्हें. व्हाट, कम अगेन? सर स्मॉल पिज्जाज की वैल्यू है 226.2. 226.2. ओके, दोनों की आज जी सर और लार्ज? मल्टीप्लाई ऐड करके स्मॉल वालों की ठीक है. लार्ज पिज्जा की क्या है? 452.4. ये कुछ सही लग रही है वैल्यू, 452.4. सो ये कभी भी इक्वल फोर नहीं हो सकते मुझे लग रहा है ये. वेल एनी वेज इट्स 144 पाए. सो हाउ यू विल गेट द वैल्यू 75.36? आई थिंक आपने यहाँ स्क्वेयर नहीं किया इसे. सर यस आई मेड अ मिस्टेक ऑन द कैलकुलेटर. या सो इट्स 144 पाए वुड बी लाइक, वेट, 144, 452.4. यस दिस आंसर इज करेक्ट. इट मीन्स दैट 452.4 सेंटीमीटर, या सेंटीमीटर स्क्वायर इज द एरिया ऑफ द लार्जर पिज्जा. ना फॉर द स्मॉलर वन आई विल जस्ट सब्स्टिट्यूट द वैल्यू. मैं अभी यहाँ सॉल्व करता हूँ. पाए 6 square, एंड डेफिनेटली वी आर हैविंग 2 pizzas, सो 2 × 36 pi, दैट वुड बी 72 pi. ओके, 72 pi. आई गॉट 226.2.
दिस इज द करेक्ट आंसर. इट मीन्स दैट उनका जो शक था वो बिल्कुल ठीक था. इफ दे ऑर्डर टू स्मॉल पिज्जाज, तो बहुत कम क्वांटिटी उन्होंने खाई है एज कम्पेयर टू द होल लार्ज पिज्जा. तो इसका मॉरल आप लोग जरा प्लीज निकाल दें इस पूरी स्टोरी का. एनी वन, वट इज द मॉरल हेयर? कोई मॉरल नहीं है? मॉरल लेस स्टोरी है ये. ओके, कोई मॉरल नहीं है. ठीक है जी, हम आगे चले जाते हैं. पीपल आर नॉट लाइकिंग दिस थिंग. अच्छा जी, मल्टीपल ऑफ पाई. नाउ द थिंग्स, वी आर गोइंग टू सॉल्व द सेम क्वेश्चन, बट वी विल नॉट सॉल्व द वैल्यू ऑफ पाई. ओके, वी विल नॉट सब्सटीट्यूट 3.14 और वी विल नॉट सब्सटीट्यूट 22/7 इन टू पाई. हमने पाई को वैसे ही रखना है, बाकी सारी वैल्यूज आपस में ऐड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई, डिवाइड करनी है. मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ. फाइंड द सर्कमफेरेंस इन एरिया ऑफ ईच शेप, गिव ईच आंसर्स एज अ मल्टीपल ऑफ पाई. सो वेन एवर यू विल गेट दिस क्वेश्चन, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन इन द एग्जाम, यहाँ पे इसने क्या कहा है, इन द मल्टीपल ऑफ पाई, इट मीन्स दैट वी विल नॉट गोइंग टू सब्सटीट्यूट द वैल्यू ऑफ पाई 3.14 या 22/7. हम लोग ये सब्सटीट्यूट नहीं करेंगे. जो भी हमारा आंसर आएगा वो पाई में आएगा. मैं आपको बताता हूँ. वी नीड टू फाइंड द सर्कमफेरेंस ऑफ दिस शेप, the very first one. I know that I'm having a diameter, so I know that circumference is equals to pi d, c is equals to pi, d is 120. So my answer is 120 pi. That's it. I will not going to solve anything now. This is my answer, because he said that you need to give the answer in terms of pi. So I just gave the answer in terms of pi. Same is the case with the area. Area is equals to pi r square. मैं इसी का एरिया निकाल रहा हूँ. सो आई नो दैट द रेडियस इज 60 है ना, बिकॉज 120 इज द डाया, तो रेडियस उसका हाफ हो जाएगा 60 स्क्वायर. सो इट्स 3600 पाई. दैट्स इट, दिस इज द आंसर. सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा. ठीक है जी. सो वी जस्ट डोंट सब्सटीट्यूट द वैल्यू ऑफ पाई हियर, दैट्स इट. और कुछ भी डिफरेंस नहीं है. डी पार्ट को छोड़ें, हम इस पे आ जाते हैं एफ पार्ट पे. एफ पार्ट का सर्कमफेरेंस क्या होगा हमारे पास? एनीवन, दिस इज अ डायामीटर और अ रेडियस? ये डायामीटर है, रेडियस है, आप लोग बताएं क्या है ये? 9.2. मुझे वैसे किसी की आवाज नहीं आ रही. वेल, दिस इज अ रेडियस, सो इट्स 18.4 पाई. That's it. I'm not solving the value of pi here. I'm not further substituting the value of pi, because he is saying that you need to give the answer in terms of pi. So this is my circumference. That's it. Area would be equals to pi r square. So pi 9.2 square. That would be 9.2 square. Kya banega hamare paas 9.2 square? It's 84.64. So we'll just give the value 84.64 pi. This is my answer. ठीक है जी. आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर. ये दो भी हम सॉल्व नहीं करते. मैं आप लोगों को इंशाल्लाह होमवर्क दे दूंगा, उसमें आप लोग कर लीजिएगा. इसमें कोई इतनी खास बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है. सिर्फ ये समझाना था कि अक्सर हमारे पास क्वेश्चन एग्जाम्स में ऐसे आ जाते हैं जिसमें कहते हैं दैट यू नीड टू गिव द आंसर इन टर्म्स ऑफ पाई और एज अ मल्टीपल ऑफ पाई. सो वेन एवर यू यू गेट दिस टाइप ऑफ स्टेटमेंट, जस्ट डोंट सब्सटीट्यूट द वैल्यू ऑफ पाई इन टू दिस. डेफिनेटली ये जो भी हमारे पास पाई की वैल्यू है, 22/7 भी नहीं सब्सटीट्यूट करना है, 3.14 भी नहीं सब्सटीट्यूट करना. ठीक है जी. ओके, यू आर गोइंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. द सर्कल ऑफ सर्कमफेरेंस 12 पाई सेंटीमीटर. ओके, वी आर हैविंग द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल, दैट इज 12 पाई सेंटीमीटर. इज प्रिसीजन कट फ्रॉम मेटल स्क्वायर एज शोन. सो दिस इज अ स्क्वायर, मेटल स्क्वायर. ये पूरा हमारे पास स्क्वायर है, ठीक है. आउटसाइड जो स्क्वायर बना हुआ है उसमें से हमने सर्कल कट कर दिया एक, और सर्कल का जो सर्कमफेरेंस है वो हमारे पास गिवन है, दैट इज 12 पाई. नाउ व्हाट इज द लेंथ ऑफ ईच साइड ऑफ द स्क्वायर?
जी आप लोग बताएं व्हाट इज द लेंथ ऑफ ईच साइड ऑफ द स्क्वायर, कोई एक साइड भी फाइंड आउट हो जाए तो बाकी साइड सेम होती हैं जी। एनीवन किस तरह निकालेंगे, कोई क्लू? सर डायमीटर से। डायमीटर से, एक्सेलेंट। डायमीटर सी, दिस इज द सेंटर ना, सेंटर ऑफ द सर्कल। तो अगर मैं ये पूरी लाइन स्ट्रेट खींचूँ यहाँ पे, सो दिस लाइन इज एक्चुअली द डायमीटर, और यही लाइन नीचे भी है। सो मुझे ये इसी लाइन की लेंथ चाहिए। इट मीन्स दैट वी नीड टू फाइंड द डायमीटर। डायमीटर किस तरह फाइंड करूँगा? एनी वन सर 12 है डायमीटर। डायमीटर 12 है, ओके। बाकी किस किस को लगता है कि डायमीटर 12 है? नहीं सर 12 का अंडर रूट निकालेंगे। नहीं यार, क्यों अंडर रूट निकालेंगे? अंडर रूट क्यों निकालेंगे मुझे बताएं। दिस इज अ सर्कमफेरेंस ना, नहीं सर दिस इज नॉट एन एरिया। ही इज सेइंग कि 12 इज द डायमीटर एंड ही इज एब्सोल्युटली राइट बिकॉज आई नो दैट द सर्कमफेरेंस इज इक्वल्स टू पाई डी। तो पाई तो हमारे पास सेम ही है, इसका मतलब है जो भी इसके साथ मल्टीपल है दैट इज एक्चुअली द डायमीटर। आई होप यू आर गेटिंग द कॉन्सेप्ट एवरी वन। कोई किसी को अगर कोई भी कन्फ्यूजन है तो मुझे बताएं। आई एम हैविंग द फॉर्मूला ऑफ सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल दैट इज पाई डी, ठीक है। अगर किसी को डायरेक्ट ये बात नहीं समझ आ रही तो मैं दूसरे तरीके से भी समझा देता हूँ। मेरे पास ये फार्मूला है एंड द सर्कमफेरेंस इज ऑलरेडी गिवन हियर दैट इज 12 पाई। सो आई विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ सर्कमफेरेंस हियर, दैट वुड बी इक्वल्स टू पाई डी। पाई विल कैंसिल दिस पाई, सो डी इज इक्वल्स टू 12 सेंटीमीटर। दैट्स इट। इट मीन्स दैट द डायमीटर ऑफ दिस सर्कल इज 12 सेंटीमीटर एंड दिस इज वॉट रिक्वायर्ड इन द पार्ट ए। What is the length of each side of the square? If I find out the length of this diameter, it means that the length of this side is also 12 and this is a square, so each of its side is 12 now. Theek hai? Now what area of metal is left once the circle has been cut from it? Give your answer in terms of pi. So he's saying that if I cut this circle metal piece, maine usse kaata yahan se aur maine nikal liya, तो ये जो पीछे ये जो चीज़ें रह गई हैं इन सारों का एरिया क्या होगा जी, किस तरह निकालेंगे? इट्स लाइक वेरी सिंपल सर, पहले दोनों का एरिया निकालेंगे फिर माइनस कर देंगे। जी बिल्कुल, एरिया ऑफ लेफ्ट ओवर में रख रहा हूँ इसे, ठीक है। एरिया ऑफ लेफ्ट ओवर में डेफिनेटली मेरे पास स्क्वायर शीट बड़ी है सर्कल से, तो आई विल फाइंड आउट द एरिया ऑफ द स्क्वायर फर्स्ट, देन आई विल सब्ट्रैक्ट द एरिया ऑफ द सर्कल। दैट्स इट। दोनों का एरिया फाइंड करूंगा और आपस में सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। आई विल गेट द एरिया ऑफ दीज लेफ्ट ओवर्स। सो हाउ आई विल फाइंड आउट द एरिया ऑफ द स्क्वायर, आई नो दैट इट्स लेंथ इज 12, सो एरिया ऑफ द स्क्वायर इज 12 इंटू 12 माइनस एरिया ऑफ सर्कल इज पाई आर स्क्वायर। सो इट्स 144 माइनस, वट इज द वैल्यू ऑफ आर, एनी वन ऑफ यू? सिक्स। मुझे सिर्फ एक ही बच्चा आंसर कर रहा है, मुझे लग रहा है सिर्फ उसे ही आता है, बाकी सारे जो हैं खामोश हैं कि बस टाइम गुजरे सर का और जान छुटे यहाँ क्लास से। इट्स 144 माइनस 36 पाई। नाउ हियर देयर इज अ वेरी बिग प्रॉब्लम फॉर मी, ही से दैट गिव योर आंसर इन टर्म्स ऑफ पाई। सो आई जस्ट नीड टू गिव द आंसर इन टर्म्स ऑफ पाई, आई कैन नॉट चेंज दिस पाई हियर। सो मैं यहाँ पे फर्दर और क्या कर सकता हूँ सिंपलेस्ट फॉर्म लाने के लिए? मैं दोनों से कॉमन ले सकता हूँ, बाकी पाए को मैं नहीं छेड़ सकता। तो कॉमन क्या आएगा इनमें से, हाईएस्ट कॉमन क्या आ सकता है? 144 मल्टीपल है 36 का, या सो आई एम टेकिंग 36 कॉमन फ्रॉम बोथ ऑफ दीज वैल्यूज, सो आई गेट 4 माइनस पाए। सो दिस इज ऑल्सो माई आंसर एंड दिस इज ऑल्सो माई आंसर। ये जरा सिंपलेस्ट फॉर्म में है, ठीक है। हियर माइंड वन थिंग, डू नॉट सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ पाई। उसने क्या कहा, गिव योर आंसर इन टर्म्स ऑफ पाई, सो वी कैन नॉट सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ पाई हियर, ठीक है। सो माई आंसर वुड बी 144 माइनस 36 पाई। ये भी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर, और
इफ यू फर्दर रिफाइन इट इट विल बिकम लाइक 36 रूट, आपका ब्रैकेट्स आ जाएंगे 4 माइनस पाई, तो ये आपका सिंपलेस्ट फॉर्म में आंसर आ जाएगा। आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्लीज़ अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो वो पूछे, ऐसे ना मुझे आगे जाने दें। फॉर्मूलाज बहुत अच्छी ग्रिप होनी चाहिए सारी चीज़ों की, ये ना हो कहीं ना कहीं कोई कन्फ्यूजन हो, फिर आप कहें सर ये नहीं समझ आ रहा, वो नहीं समझ आ रहा। सो शुड आई मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड? यस सर। ओके, आर्क्स एंड सेक्टर्स। अच्छा चलें ये भी आज कर लेते हैं, वैसे मुझे बुखार चढ़ रहा है अब। एनी वेज कुछ नहीं होता, चलो आई विल टेक मेडिसिन। कल भी हमारे लेक्चर्स रह गए तो हम काफ़ी पीछे हो गए। ओके, आर्क्स एंड सेक्टर्स, मैं आपको वैसे बताता हूँ, दीज आर द टर्मिनोलॉजीज टर्मिनोलॉजीज ऑफ सर्कल्स, ठीक है जी। सर्कल की फर्दर टर्मिनोलॉजीज है, हमने डायामीटर पढ़ा है, हमने रेडियस पढ़ा है, अब हम लोग उसके आर्क्स और सेक्टर्स पढ़ेंगे, ठीक है। तो दीज थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, मैं आपको बिल्कुल ग्राउंड जीरो से हर चीज़ समझाऊंगा, तो आप लोगों ने साथ साथ नोट डाउन इसे करते रहना है, बल्कि लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, आप शाम को बेशक नोट डाउन कर लेना, अभी कॉन्सेप्ट क्लियर करो अपना। ओके, दिस इज़ द सेंटर ऑफ द सर्कल, ठीक है। मैं सर्कल भी बना दिया, ये दिस इज़ द सर्कल, गॉट इट। वी आर हैविंग अ सेंटर हियर एंड दिस इज़ द सर्कल। सेंटर को मैंने बहुत बड़ा डॉट बनाया ताकि क्लियरली पता चले। ओके, नाउ दिस इज़ द रेडियस, गॉट इट। मैंने एक लाइन लगा दी एज अ रेडियस, ठीक है। इसके नीचे मैं आर लिख देता हूँ। आई विल मेक अनदर लाइन, अनदर रेडियस, ठीक है। अब अगर मैं इसको चीज़ को देखूँ तो सर्कल मेरा दो पीसेज में हो गया, एक ज़रा छोटा पीस है और एक थोड़ा बड़ा पीस है। सी यहाँ पे ये पीस देखें आप, बल्कि मैं इसको आपको बता देता हूँ, दिस पीस, एक स्लाइस सा जिस तरह पिज्ज़ा का नहीं होता, दिस इज अ स्लाइस, और एक ये बड़े वाला स्लाइस पीछे बच गया। सो दिस एक्चुअली स्लाइस इज कॉल्ड सेक्टर ऑफ अ सर्कल, ठीक है। जो ये स्लाइस बनेगा पिज्ज़ा टाइप का, ये सारा, दिस इज द सेक्टर ऑफ अ सर्कल। अब हर सर्कल में दो सेक्टर्स होते हैं, जो छोटे वाला सेक्टर होगा, सी दिस इज़ अ छोटा सेक्टर ना, बिकॉज पिज्ज़ा का ये स्लाइस है एक, एज कम्पेयर टू द होल द अदर स्लाइस, सॉरी दिस इज द स्मॉल स्लाइस ना, दिस इज द बिग वन जो इसके पीछे है, सो द स्मॉलर वन विल कॉल माइनर सेक्टर, ठीक है। एंड दिस द बिगर वन, मैं बिगर वन को बल्कि डिफरेंट कलर से कर देता हूँ ताकि आप लोगों को, चलो येलो से ही कर देते हैं हम, दिस वन, ये बड़ा हमारा सेक्टर है। जो छोटा सेक्टर अगर निकल जाए उसमें से, तो ये बड़ा सेक्टर है, ठीक है जी। दिस येलोइश सेक्टर, दिस इज माई मेजर सेक्टर, ठीक है। द स्मॉलर सेक्टर विल कॉल माइनर सेक्टर, एंड द बिगर सेक्टर, द लार्जर वन विल कॉल द मेजर सेक्टर, ठीक है। आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दैट्स ग्रेट। अच्छा अब इसमें फर्दर क्या बात है, हमने दो रेडियस लगाए थे और उससे डिफरेंस हुआ था, तो आई होप द सेक्टर की आप लोगों को चीज़ें समझ आ गई होंगी। अब हम लोग आते हैं, सर जी, सर वन थिंग, इफ वी डिवाइडेड इनटू अनदर पार्ट, मतलब इसी सर्कल में थ्री पार्ट्स इफ वी डिवाइडेड, देन किस तरह सेक्टर्स को हम नेम करेंगे? उस तरह फिर नेम नहीं होते, ये जनरली हमेशा सर्कल दो ही उसमें होता है। आप कह रही हो मैं एक अलहदा यहाँ पे बना दूँ, तो फिर हमारे पास होंगे टू माइनर सेक्टर्स एंड वन मेजर, ऑल राइट सर। ठीक है। हम लोग इस तरह फिर नेम कर देते हैं उसे। ओके अच्छा, अब यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, नॉन रेजर नहीं चाहिए मुझे। जब भी हम लोग रेडियस का कोई भी लगाएंगे तो यहाँ पे एक एंगल डेवलप होगा, ठीक है। देखो दो रेडियस मैंने लगाए ना, यहाँ पे तो मैंने अपनी मर्जी से दो रेडियस लगा दिए, देयर इज एन एंगल हियर, दिस एंगल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। क्यों इंपॉर्टेंट है? जब भी हम लोग एरिया ऑफ सेक्टर फाइंड कर रहे होते हैं, एरिया ऑफ सेक्टर,
ठीक है, माइंड वन थिंग, दिस एंगल विल बी लाइक वेरी इंपॉर्टेंट. अब एरिया ऑफ सेक्टर का मुझे पता है, एरिया ऑफ सर्कल का क्या फॉर्मूला, दैट इज़ पाई आर स्क्वायर, ये तो सेम रहेगा. सिर्फ जब सेक्टर की बात आएगी ना, तो हमने इस चीज़ को इससे मल्टीप्लाई कर देना है, थीटा ओवर 360. दिस टर्म इज़ कॉल्ड थीटा. थीटा मैं क्यों कह रहा हूँ कि यहाँ पे कोई भी एंगल हो सकता है, जो भी हमारे सेक्टर का एंगल बनेगा, वी हैव टू डिवाइड इट बाई 360, बिकॉज द होल सर्कल इज़ ऑफ 360. 360 में ये वाला पार्ट मुझे चाहिए सिर्फ, दिस वन, तो दिस इज एक्चुअली अ फ्रैक्शन, वही फ्रैक्शन जनरेट हो रहा है. आप ज़रा डिटेल में भी ना जाएं अगर आप लोगों को कन्फ्यूजन हो रही है, जस्ट आप लोग ये जहन में रखना दैट एरिया ऑफ सेक्टर इज इक्वल्स टू थीटा ओवर 360 मल्टीप्लाई बाय पाई आर स्क्वायर. दिस इज़ द एरिया ऑफ द होल सर्कल, और जो भी मुझे सेक्टर का एरिया चाहिए, जो भी मेरे सामने है, उसका मुझे एंगल चाहिए होगा, दैट्स इट, डिवाइडेड बाई 360 करना है, और मुझे रेडियस चाहिए होगा. तो आई विल गिव यू द एरिया ऑफ द सेक्टर. फॉर एग्जाम्पल, आई एम हैविंग अ दिस स्लाइस हेयर इन फ्रंट ऑफ मी, ठीक है जी, एंड आई हैव बीन गिवन विद द दिस एंगल. दिस एंगल इज 20 डिग्री, ओके, एंड द रेडियस हेयर इज 10 सेंटीमीटर, डेफिनेटली दिस इज ऑल्सो 10. Now the question is, he's saying that find the area of this sector. We need to find the area of this sector. So what I will use, I know that my theta is 20 here, so I will just substitute the value 20 divided by 360 multiplied by pi. What is the value of radius? That is 10. So 10 square. So 0 will cancel this 0, 2 1s are 2, 2 18s are, and it's actually equals to 100 pi over 18. So further you will solve it, to aapke paas answer aa jayega. Ek min kar deta hu, 100 into pi divided by 18, you'll get the value 17.5 centimeter square. So the area of this sector is 17.5 centimeter square. Theek hai ji, ab chahe itna sa sector aaye, ये कि सर्कल हुआ हुआ है, ठीक है जी, या फिर इतना बड़ा सेक्टर आए और ये पूरा एंगल आपको गिवन हो, लाइक दिस इज 139 समथिंग, तो यू कैन इजीली फाइंड आउट द एरिया. अगर ये पूरा 139 है एंड द रेडियस इज 5, तो क्या करेंगे हम टू फाइंड आउट इट्स एरिया? वी जस्ट नीड टू डिवाइड 139 विद 360, देन वी नीड टू मल्टीप्लाई विद पाई आर स्क्वायर, ठीक है जी, वी विल गेट द एरिया. सो दिस इज द जनरल फॉर्मूला फॉर द एरिया ऑफ द सेक्टर, चाहे वो माइनर हो या मेजर हो, कोई भी हो. सो वी विल यूज दिस फॉर्मूला, ठीक है जी. आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कूल. एरिया का कोई इश्यू नहीं है. मैं आगे क्वेश्चन कोई देखता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको समझाता भी हूँ. ओके, हम सिर्फ पहले पैरामीटर को छोड़ के हम एरिया की बात करते हैं. अभी फिलहाल हम पैरामीटर को छोड़ रहे हैं, ताकि आप लोगों को चीज़ें टर्न बाय टर्न में समझाऊँ. पैरामीटर भी समझा दिए तो एरिया निकल जाएगा. फाइंड द एरिया ऑफ शेप ए बी एंड द एरिया ऑफ शेप सी, ठीक है जी. हम लोगों ने तीनों की एरिया निकाल लें, तो कैन एनी वन हेल्प मी आउट विद दिस एरिया? जल्दी से बता सकते हैं मुझे क्या लिखूँ इसका एरिया? 30 डिवाइड बाय 360 इंटू पाई 5 स्क्वायर. यस, पाई 5 स्क्वायर, दैट्स इट. आई विल यूज द फॉर्मूला, एरिया इज इक्वल्स टू थीटा ओवर 360 मल्टीप्लाई बाय पाई आर स्क्वायर, ठीक है, ये फार्मूला यूज किया. सो फर्दर आई विल सॉल्व दिस, 3 1s are 3 12s, सो 25 पाई ओवर 12, और इट वुड बी 2 पॉइंट समथिंग 2.5 होगा, नहीं, 25 divided by 12, 2.08 into pi. Oh, why it's not multiplying? It's 6.5. So the whole answer is 6.5. ठीक है जी, meter square. What about this one? The B part.
See, there are two figures here. This one is a semicircle. सेमीसर्कल का एंगल कितना होता है? एनीवन? सॉरी, 180 180 आई थिंक. सो यू आर सेइंग 180. दैट्स करेक्ट. इफ यू आर सेइंग 180, दिस इज 100% करेक्ट. सेमी सर्कल का एंगल 180 होता है, बिकॉज पूरे सर्कल का एंगल क्या होता है? 360. सो आई जस्ट डिवाइडेड 360 डिवाइडेड बाई 2, सो आई गॉट 180 हियर. सो माई एंगल हियर इज़ 180. अभी मैं आपको जो बता रहा था, सेमी सर्कल का इवन एरिया, मैंने अभी पहले आपको क्या बताया था कि द एरिया ऑफ द होल सर्कल इज़ पाई आर स्क्वेयर. सो टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ द सेमी सर्कल, वी जस्ट नीड टू डिवाइड इट बाई 2. ना वेयर डिड दिस 2 कम? अभी हमें क्लियर हो गया दैट इन एक्चुअल द सेमी सर्कल इज पोजेसिंग एन थीटा ऑफ 180. वी नीड टू डिवाइड बाई 360 एज इन द फॉर्मूला, देन वी नीड टू मल्टीप्लाई बाई पाई आर स्क्वेयर. सो 180 वन ज़ा 180 एंड 182 ज़ा 360. सो वी विल गेट पाई आर स्क्वेयर डिवाइडेड बाई 2. सो ये फार्मूला भी प्रूव हो गया. ठीक है, अब हम लोगों ने क्या करना है? पाई आर स्क्वेयर, वी नीड टू सब्सटीट्यूट द वैल्यू ऑफ आर हेयर. आर यहाँ पे 4 है, 4 स्क्वेयर डिवाइडेड बाई 2, सो 16 पाई डिवाइडेड बाई 2, दैट वुड बी 8 पाई. ठीक है, ये 8 पाई आ गया. इसकी मेरे पास एरिया है. व्हाट अबाउट दिस एरिया? इसका क्या एरिया होगा? किससे निकालेंगे? 1/2 बेस इनटू हाइट होता है ना ट्रायंगल, ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ. हाइट कितनी है इसकी? इट्स गिवन 6. अच्छा व्हाट इज इट्स बेस? एनीवन जल्दी से बताएं. जी बेस में क्या लिखूं? किसी को भी बेस का नहीं पता? यार सी, बेस इज एक्चुअली द डायमीटर ऑफ द सर्कल. नहीं बन रही डायमीटर सर्कल की, सो क्या होगी बेस? अब एट 8. सी द रेडियस ऑफ दिस सर्कल इज 4, सेंटर से लेके बिल्कुल आखिरी तक 4. एंड दिस बेस ऑफ ट्राइंगल इज एक्चुअली द डायमीटर ऑफ दिस सर्कल. दिस इज ऑल्सो 4, दिस इज ऑल्सो 4. सो 4 + 4 इज 8. सो 8 इज हियर. नाउ एरिया ऑफ द ट्राइंगल वुड बी 4 6 और 24, 24 सेंटीमीटर स्क्वायर. सो द टोटल एरिया वुड बी 24 + 8 पाई. तो ये आप कैलकुलेटर में सॉल्व कर लेना, जो भी आंसर आ रहा है दैट वुड बी योर आंसर. जी इसने पाए यहाँ पे. ओके यहाँ पे एक अनदर, वी आर हैविंग अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. बस ये लास्ट क्वेश्चन करते हैं फिर हम खत्म करते हैं अपना लेक्चर. ये वाला एरिया मुझे बताएं किसना फाइंड आउट होगा. आई नीड टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ दिस मेजर सेक्टर. सर हम माइनर सेक्टर का सब निकाल के सब्ट्रैक्ट कर देंगे बाय यूजिंग द फॉर्मूला अबव. किससे माइनस करेंगे? मेजर सर्कल से, मेजर सर्कल के एरिया से. नो सर, टोटल सर्कल के एरिया से. दैट्स ग्रेट. अगर फॉर एग्जांपल मैं मेजर सेक्टर का एंगल फाइंड आउट करना चाहूँ तो तब कर सकता हूँ? यस सर. किस तरह? सर 360 में से 65 सब्ट्रैक्ट कर लेंगे. या सो वी कैन गो विद बोथ ऑफ दीज थिंग्स. आप जो मुझे बता रही थी वो वाला भी इसमें हो सकता है, एंड इवन ये वाला ज़रा मुझे ज़्यादा शॉर्टकट मेथड लग रहा है. सो 360 - 65 इज़ 295. सो आई गॉट द थीटा हेयर, दिस वन, दिस थीटा इज़ एक्चुअली 295. आई होप बाकियों को भी समझ आ रहा होगा. मैंने होल सर्कल का जो एंगल है वो 360 है. So I just subtracted 65 from 360 to get this theta value. और जब मैंने subtract किया तो 395 मेरे पास value हुई है. That is actually the value of this theta. Now I need the area of this major sector.
सो 295 इट्स थीटा डिवाइडेड बाय 360 मल्टीप्लाई बाय पाई आर स्क्वायर, आर इज 4. देन आई विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज एंड देन आई विल सॉल्व इट, और मेरे पास पूरा आंसर आ जाएगा. ठीक है जी, आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर. हम लोगों ने आज कुछ बल्कि कम ही पढ़ा, इतना ज़्यादा नहीं पढ़ा. यहाँ से स्टार्ट किया था. दिस वॉज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ द पास्ट पेपर. दिस इज लाइक क्वाइट सिंपल. यू आर हैविंग ऑल ऑफ द वैल्यूज फॉर द एरिया ऑफ द रेक्टेंगल. तो बाय सब्स्टिट्यूटिंग ऑल ऑफ दीज वैल्यूज यू कैन गेट द डिजायर्ड इक्वेशन विच ही इज डिमांडिंग. फिर सर्कल्स पे हम आ गए थे. सर्कल्स को हमने स्टार्ट किया था एरिया ऑफ द सर्कल से एंड सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल से. सर्कमफेरेंस के हमारे पास दो फार्मूलाज थे, पाई डी और 2 पाई आर. देन वी अप्लाइड दैट फार्मूलाज, बोथ फार्मूलाज, टू फाइंड आउट द पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ सर्कमफेरेंस और एरिया. हम लोगों ने वो किया था. यहाँ पे हमने एक चीज़ पढ़ी थी, थ्री सिग्निफिकेंट फिगर्स वाला चक्कर, वो आप लोग जहन में रखिएगा. कम टू दिस शेप, देन हम लोगों ने शेप्स का, डिफरेंट शेप्स का एरिया निकाला था कि वो किस तरह निकाला जा सकता है. वी जस्ट नीड टू सब्ट्रैक्ट ऑल ऑफ द थिंग्स फ्रॉम द होल एरिया ऑफ द बिग इमेज जो भी हमारे पीछे बन रही है. यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, वही चीज़ चल रही है उसी के दूसरे पार्ट्स की है. फिर ये पिज्ज़ा वाली कहानी आ गई जो मॉरल लेस स्टोरी थी, कोई इसका मॉरल नहीं निकला. आप लोगों का होमवर्क है कि कोई एक अच्छा सा मॉरल इसका बना के तो मुझे भेजिएगा व्हाट्सएप पे, ताकि इसको प्रॉपर एक स्टोरी की शक्ल दी जाए. इट्स लाइक वेरी डिमांडिंग नाउ अडेज. मल्टीपल ऑफ पाई, नाउ वी डोंट नीड टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ पाई. मैं 1000 दफ़ा कह चुका हूँ, प्लीज़ अगर एग्जाम में आया तो आपने पाई की वैल्यू नहीं डालनी. इफ़ यू सब्स्टिट्यूटेड द वैल्यू ऑफ पाई, आंसर्स के मार्क्स चले जाएंगे. ये भी वही वाला क्वेश्चन है, कोई इशू नहीं है. आर्क्स एंड सेक्टर्स, जिसमें हमने सिर्फ सेक्टर्स पढ़े, ठीक है, मेजर एंड माइनर सेक्टर्स एंड हाउ वी कैन कैलकुलेट द एरिया ऑफ द पर्टिकुलर सेक्टर. सो द फार्मूला इज थीटा ओवर 316 टू पाई आर स्क्वायर. वही हमने नेक्स्ट स्लाइड में सारा यूज़ किया है और अपना जो भी चीज़ें थी वो निकाली है. ठीक है जी.